Hello students, good morning and today's word of the day, it is oblivion. अरे इसका मीनिंग क्या होता है? अरे मैं खुद ही भूल गया what is the meaning of oblivion. I am not able to recall, मुझे याद ही नहीं आ रहा है what is the meaning of oblivion. और सर वैसे भी इतने सारे वर्ड्स होते हैं तो सबके मीनिंग्स हमको थोड़ी याद हो पाते हैं, तो कई बार हम लोग वर्ड्स भूल जाते हैं, कई बार स्टूडेंट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें भूल जाते हैं, जीके के क्वेश्चन याद नहीं रहते, मैथ्स के फॉर्मूले भूल जाते हैं. व्हाट इज ऑब्लिवियन? यस, इसी भूलने को स्टूडेंट्स अपन कहते हैं ऑब्लिवियन. सो ऑब्लिवियन इज अ नाउन and it's a state where a person actually forgets the things. So students, the synonyms are unconsciousness, insensibility, stupor, stupefaction, coma, blackout. सब कुछ भूल जाना. And the sentence can be made as the old photographs brought back memories that had long been buried in the depths of oblivion. तो इस सेंटेंस को, इस वर्ड को कैसे यूज करते हैं? डू लर्न.